हेलो दोस्तों, खेमपुर रिपेयर यूट्यूब चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, अब से 2-3 महीने पहले एक वीडियो बनाया था मैंने ब्लूटूथ कार्ड के ऊपर। और दोस्तों, वो कार्ड कुछ इस तरह का था, आप देख सकते हैं। इसमें मैंने आपको इसको ऑन करके दिखाया था और इसके कनेक्शन वगैरह भी आपको बताए थे। अब दोस्तों, उस वीडियो में आपके बहुत सारे कमेंट आ रहे हैं काफ़ी टाइम से। और दोस्तों, आज मैं उन कमेंट को देखते हुए इस वीडियो को बना रहा हूं। दोस्तों, आपके ज़्यादातर जो कमेंट हैं वो यही आते हैं कि सर, इस ब्लूटूथ कार्ड में जब हम स्पीकर लगाते हैं तो इसमें आवाज़ बहुत ही ज़्यादा कम आती है। और भी आपकी कई प्रॉब्लम्स हैं, तो वो सारी प्रॉब्लम्स को आज हम डिस्कस करेंगे और आज आपको उन सारी प्रॉब्लम्स का सॉल्यूशन भी बताऊंगा। दोस्तों, वीडियो पर आप बने रहें। यहाँ पर दोस्तों, मैं आपको सबसे पहले तो कार्ड को निकाल कर दिखा देता हूँ किस तरह का कार्ड है। आप देख सकते हैं, ये हमारा कार्ड है और वायरिंग भी है। अब दोस्तों, आप देख सकते हैं कि कार्ड में असल में प्रॉब्लम कोई नहीं है। जब हम इसमें पावर लगाते हैं तो इसकी डिस्प्ले ऑन हो जाती है। और ये वाला जो इसकी जैक स्टिप है, आप देख सकते हैं, ये पावर की है। आप इसको 4 वोल्ट से चला सकते हैं, ठीक है। इसके बराबर में ये जो हमारी स्टिप आ जाती है, ये आ जाती है ऑडियो की। और यहाँ पर दोस्तों, जो रेड कलर वाली वायर है, ये वाली, ठीक है, ये एफएम की वायर है। और ये जो 3 वायर हैं ये स्पीकर की हैं। बीच वाली वायर हमारी है ग्राउंड की। यहाँ पर आप देख सकते हैं, बीच वाली वायर ग्राउंड की है और जो इस साइड की है और इस साइड की, ये लेफ्ट राइट की वायर हैं। अब दोस्तों, आप क्या करते हैं कि इसको आप पावर दे देते हैं। और यहाँ पर जब आप कोई एक स्पीकर लगाते हैं, चाहे आप छोटा 2 इंच का लगाएं, 3 इंच का लगाएं, या फिर आप मान लीजिए कि आप 6 इंच, 8 इंच, 10 इंच, कितने का भी अगर आप स्पीकर लगाते हैं, इस तरह से कि आप एक जो है वायर लगाएंगे आप किसी भी एक साइड की और दूसरी वायर आप ग्राउंड की। जब आप इस तरह से इसकी वायर लगाते हैं तो इसमें आवाज़ बहुत ही ज़्यादा कम आती है। तो दोस्तों, आवाज़ कम आने की वजह यह है कि कार्ड में कोई प्रॉब्लम नहीं है। कार्ड की वजह से आपके स्पीकर हल्के नहीं बोल रहे हैं। असल में दोस्तों क्या है कि ये जो कार्ड है, ये ऑडियो को सिर्फ आउटपुट देता है। ये आउटपुट के लिए है, जैसे कि मान लीजिए अपने मोबाइल से किसी एम्पलीफायर को बजाते हैं, तो हम क्या करते हैं कि उसमें मोबाइल को या तो ब्लूटूथ से कनेक्ट करते हैं या फिर ऑक्स की पिन लगाते हैं। तो जो काम हमारा ऑक्स की पिन करती है, वही काम ये लीड करती है। यहाँ पर आपको ऑडियो मिलेगी, लेकिन वो सिर्फ इतनी होगी कि वो किसी ऑडियो बोर्ड को आवाज़ दे सके। ऐसी नहीं होगी कि आप इससे कोई बड़ा स्पीकर बजा लें। तो इसके लिए आपको मार्केट में बहुत सारे बोर्ड मिलेंगे और उन बोर्डों का यूज़ करके आप इसकी आवाज़ को बढ़ा सकते हैं। इसमें आप 4 इंच या फिर 8 इंच, 10 इंच, 6 इंच, कितने इंच का भी स्पीकर आप बजा सकते हैं। कार्ड आपका यही रहेगा। जो आप बोर्ड लगाएंगे आउटपुट के लिए, वो आप देख लें कि आपको कौन सा बेस्ट है आपके लिए, आपको कौन से स्पीकर बजाना है और आपको कितनी पावर के चाहिए। यहाँ पर दोस्तों, मैं सबसे ज़्यादा जो आपको रेकमेंड करूँगा वो करूँगा 4440 का बोर्ड। उसकी परफॉर्मेंस काफ़ी ज़्यादा अच्छी होती है और वो कोई ज़्यादा महंगा भी नहीं आता है। अगर आप इससे ज़्यादा महंगा लेना चाहते हैं, ज़्यादा आउटपुट के लिए, ज़्यादा वाट का, तो आप 3055 का भी ले सकते हैं। या फिर अगर आप थोड़ा सस्ता लेना चाहते हैं तो आप 6283 का ले सकते हैं। 6283 का तो आपको पता ही है कि कितना सस्ता मिल जाता है, 30, 40, 50 रुपये में बोर्ड मिल जाता है बना बनाया। तो इस तरह का बोर्ड भी आप ले सकते हैं। और मैं आपको एक छोटा सा 6283 का बोर्ड दिखा देता हूँ। 6283 के बोर्ड से भी आप 8-8 इंच के 2 स्पीकर बजा सकते हैं, लेकिन ये सिंगल आईसी में डबल चैनल का बोर्ड होता है। इसमें थोड़ी सी प्रॉब्लम ये आती है कि इसमें बेस वेस इतनी अच्छी नहीं होती है और इसकी साउंड थोड़ी कम होती है 4440 के मुकाबले। तो अगर आप 4440 का यूज़ करेंगे तो और भी ज़्यादा बेहतर है। दोस्तों, अगर आप इसके कनेक्शन वगैरह जानना चाहते हैं कि कैसे हम इसमें अलग से बोर्ड लगाएंगे, कैसे उसके कनेक्शन करेंगे, अगर आप ये सब जानना चाहते हैं तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। मैं इस पर एक कंप्लीट वीडियो बना दूंगा और आपको कई तरह के बोर्ड भी दिखा दूंगा। अगर आप कहेंगे तो आपको मैं 4440 के भी दिखा दूंगा और ट्रांजिस्टरों में भी 3055 वगैरह के भी बोर्ड आपको मैं दिखा दूंगा।
और भी कई तरह के आईसीयू में बोर्ड आते हैं जिनकी ऑडियो क्वालिटी बहुत ही अच्छी होती है। तो अगर आप कहेंगे तो मैं इस पर वीडियो जरूर बनाऊंगा। ये वीडियो कैसा लगा आप मुझे कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए थैंक्स फॉर वॉचिंग।